मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मिर्ज़ा सैफुल्लाह बेग है और मैं डॉ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज़ के ज़ैली इदारे ओझा इंस्टीट्यूट ऑफ चेस्ट डिजीज़ के अंदर बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर खिदमत जो सर अंजाम दे रहा हूँ। आज मैं आपसे एक आम बीमारी जिसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं उसके बारे में आपको मालूमात फ़राहम करूँगा। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को उर्दू के अंदर सराटों की बीमारी कहा जा सकता है। इस बीमारी की अलामात के अंदर खर्राटे आना और कभी-कभार ये खर्राटे इतने शदीद होते हैं कि साथ में कमरे में सोना मुश्किल हो जाता है, बल्कि कमरे से बाहर भी आवाज़ आ सकती है। इसके अलावा सुबह के वक्त फ्रेश नहीं उठना और दौरान काम नींद का गलबा आना ये शामिल है। इस बीमारी के साथ ब्लड प्रेशर, शुगर, कोलेस्ट्रॉल और मोटापा भी ज़्यादा हो जाता है। इस बीमारी की वजह ये होती है कि जागते हुए हमारे मसल्स के अंदर एक तनाव होता है और एक टोन होती है मसल्स की, जो सोते हुए कम हो जाती है। तो हमारे जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो मसल्स हैं, वो उनका जब तनाव सोते हुए कम होता है तो अंदर की तरफ बंद होते हैं। जागते हुए ये जो तनाव की वजह से ये सांस की नाली ज़्यादा खुली हुई होती है और सोते हुए ये कम हो जाती है, जिसकी वजह से मरीज़ के सांस की जो नाली है वो छोटी हो जाती है, जिसकी वजह से छोटी जगह से हवा गुजरती है तो खर्राटों की आवाज़ आती है और इसके साथ साथ मरीज़ का सांस घुटता है, जिसकी वजह से मरीज़ सही से सांस नहीं ले पाता है, मरीज़ का दिमाग जागता है, तनाव वापस से बढ़ता है और मसल जो है रिलैक्स होता है और पेशेंट जो है वापस से सांस लेता है। तो अगर ये घंटे के अंदर कई दफ़ा इस टाइप का अमल होता है तो नींद फ्रेगमेंटेड हो जाती है, जिसकी वजह से मरीज़ के ऊपर नींद का कर्ज चढ़ जाता है। चुनांचे सुबह के वक्त मरीज़ को नींद आती है, फ्रेशनेस नहीं होती है और काम के ऊपर भी जो है मरीज़ को नींद का गलबा होता है, एक्सीडेंट्स का चांस बढ़ जाता है। तो अगर किसी को ये अलामत हो तो उसको अपने करीबी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। डॉक्टर कंप्लीट मुआयना करता है। मुआयने के अंदर मुंह का मुआयना, हलक का मुआयना और गर्दन का मुआयना शामिल है। इसके अलावा हो सकता है कि डॉक्टर आपसे एक क्वेश्चनर फिल करवाए, जिसके अंदर आपकी जो स्लीप हाइजीन के बारे में सवाल होगा और इसके अलावा आपकी नींद के बारे में सवाल होगा कि आपको नींद के चांसेस कितने होते हैं, आपका अटेंशन स्पैन कैसा होता है। उसके बाद डॉक्टर एक ऐसा टेस्ट तजवीज़ कर सकता है जिसको हम पॉलीसोम्नोग्राफी कहते हैं। पॉलीसोम्नोग्राफी स्लीप एपनिया को डायग्नोज करने का टेस्ट है, जिसके अंदर मुख्तलिफ लीड्स लगाई जाती हैं, जिसके अंदर नींद के बारे में मालूमात, इसके अलावा लिम्स मूवमेंट और ईसीजी, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन वगैरह शामिल है, मुख्तलिफ लीड्स के ज़रिए रिकॉर्ड की जाती हैं। उसके रिज़ल्ट की सूरत में फिर डॉक्टर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की ऑप्शन जो तजवीज़ कर सकता है, जिसके अंदर लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, वज़न कम करना और ऐसी अद्वियात जिसकी वजह से नींद ख़राब होती है उनको रोकना वगैरह शामिल है। कुछ लोगों को कुछ डेंटल अप्लायंस वगैरह दिए जा सकते हैं और कुछ लोगों को कंटिन्यूस पॉजिटिव प्रेशर की मशीन जिसको सीपैप कहा जाता है वो तजवीज़ की जा सकती है। सीपैप एक मास्क के ज़रिए जो अटैच की जाती है सोते हुए और एक पॉजिटिव प्रेशर क्रिएट किया जाता है, जिसकी वजह से सांस की नाली खुली रहती है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का मर्ज़ आमतौर पर अंडर रिपोर्टेड है। इसके अलावा डॉक्टरों के अंदर भी इसकी तशख़ीस करने का तनासुब काफ़ी कम है। आमतौर पे मरीज़ ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की वजह से मोटापे का शिकार भी हो जाता है। ऐसे मर्द हज़रात जिनकी गर्दन की जो विड्थ है वो 17 इंचेस से ज़्यादा हो और ऐसी ख़वातीन जिनकी जो गर्दन की जो पैमाइश 15 इंचेस से ज़्यादा हो, उनके अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये मर्ज़ सिर्फ़ और सिर्फ जो है मोटे लोगों के अंदर होता है। इस मर्ज़ की वजह से लोग मोटे हो जाते हैं, एक्टिविटी कम होने की वजह से। आमतौर पे अगर किसी मरीज़ की शुगर, ब्लड प्रेशर या और कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने के अंदर प्रॉब्लम हो रही है, तो ऐसे मरीज़ों के अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का अमल दखल होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो चुनाचे अगर दिन के टाइम पे नींद का गलबा ज़्यादा हो
सुबह के वक्त फ्रेशनेस ना हो, या फिर आपके पार्टनर या आपके जो है घर वाले आपको बताएं कि आपको खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आपको अपने करीबी डॉक्टर से ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के लिए रुजू करना चाहिए। क्योंकि ये मर्ज़ इस तरह का नहीं है कि जिसके अंदर दिन के टाइम पे या रात के टाइम पे सांस फूले, खांसी हो, कोई दर्द हो। तो इस वजह से मरीज़ को अपने मर्ज़ के बारे में खुद से नहीं पता होता है, उसको बताना पड़ता है कि आप खर्राटे ज़्यादा लेते हो। मरीज़ के जो अलामात होती है उसके अंदर सिर्फ ये होता है कि वो जल्दी थक जाता है, चिड़चिड़ापन होता है, मर्दों में इम्पोटेंसी होती है, और जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होते हैं। यहाँ तक कि मरीज़ों की जो है जॉब तक छूट जाती है, अटेंशन स्पैन की कमी की वजह से। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक ऐसा मर्ज़ है जिसके वजह से लाइफ़स्टाइल काफ़ी हद तक मुतासर हो जाता है, और ऐसे मरीज़ आमतौर पे अपनी प्रोडक्टिविटी खोते जाते हैं। चुनांचे इन मरीज़ों को चाहिए कि वो जल्द अज़ जल्द अपने मुआलिज से रुजू करें और इसका इलाज कराएँ। आपके इर्द-गिर्द अगर कोई मरीज़ जिसको इस टाइप की अलामात हों, उसको आप ज़रूर मशवरा दीजिए कि वो अपने करीबी डॉक्टर से रब्ता करें। और अगर इस बीमारी के बारे में आपको मज़ीद मालूमात दरकार है, तो नीचे दिए गए नंबर्स के ऊपर आप रब्ता कर सकते हैं।